सुनिए, आप थोड़ा रुक जाइए ना। आ जाइए, खाना खा लीजिए। अच्छा, आज क्या बनाया है? आज खाने में भरवा भिंडी बनाई है। आपको बहुत पसंद है ना? अरे टुनटुनी, खुश कर दिया तुमने तो। क्या खुशबू है, मजा आ जाएगा आज तो खाना खाने में। अब बस खुशी होते रहोगी या खाओगे भी? तुम भी आओ ना। तब तक आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी। अरे नहीं, मैं बाद में खा लूंगी, आप खाइए ना। अरे बाद में नहीं, आ जाओ मेरे साथ खाओ। कालू और टुनटुनी की शादी को 5 साल हो गए थे। वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। कालू एक किसान था और खेती बाड़ी करके अपना गुजारा करता था। कालू दिन भर अपने खेत में काम करता और टुनटुनी घर संभालती। खाना खाने के बाद टुनटुनी कालू को घूर कर देखती रही। अरे क्या हो गया, ऐसे क्यों देख रही हो? देख रही हूँ कि आप दिन भर कितनी मेहनत करते हो और आपकी इस मेहनत का फल कोई और ही ले जाता है। अच्छा, वो सरपंच की बात कर रही हो? अब बात तो साफ है ना टुनटुनी, कर्जा लिया है तो पटाना तो पड़ेगा ही ना। बोलो। मैं सरपंच की बात नहीं कर रही हूँ, मैं तो उस बंटी कबूतर की बात कर रही हूँ। सारा दिन मेहनत आप करते हो और सारा मुनाफा वो लेता है। अरे तो इसमें अब मैं क्या करूँ? खेती बाड़ी छोड़कर उस बंटी की तरह सब्जी बेचने लग जाऊँ क्या? हाँ तो उसमें बुराई ही क्या है और उसके लिए खेती छोड़ने की भी कोई जरूरत नहीं है। मैं तो बस ये कह रही हूँ कि जो सब्जी आप उगाते हो उसे आप खुद ही जाकर बेचा करो ना। अच्छा, और खेती बाड़ी कौन देखेगा? अरे आप ही देखोगे और जरूरत पड़ी तो मैं मदद कर दिया करूँगी। देखो, चाहे थोड़ी कम ही खेती कर लो पर अपनी सब्जी आप खुद ही बेचो। मुझे एक बात बताओ जरा, इस बार वो बंटी टमाटर कितने में लेकर गए आपसे? अब 50 किलो निकले थे तो वही 5 रुपए के हिसाब से लेकर गया था वो। हे भगवान, आपको पता भी है कि बाजार में इस समय टमाटर का क्या भाव चल रहा है? वो आपके ही टमाटर पूरे 5 गुना महंगे बेच रहा है बाजार में। अरे पर मुझे नहीं आता ये दुकान चलाना। चलाने को कौन कह रहा है? बस आप अपनी सब्जी लेकर बाजार में बैठ जाओ, लोग अपने आप आएंगे आपके पास सब्जी खरीदने के लिए। अब ठीक है, इस बारे में हम बाद में बात करेंगे, अभी तुम घर जाओ। टुनटुनी खाने का डिब्बा लेकर घर चली गई, लेकिन उसके जाने के बाद कालू बहुत देर तक उसकी बात पर सोच विचार करता रहा। टुनटुनी ने बात तो ठीक ही कही थी, पर कालू को सरपंच कड़कनाथ सेठ का ख्याल आया। दरअसल कालू के पिता ने अपने बुरे समय में कई साल पहले कड़कनाथ सेठ से उधार लिया था, जिसके बदले में कालू का आधा खेत सरपंच के पास गिरवी पड़ा हुआ था। कालू अपना खेत वापस तो पाना चाहता था, पर सरपंच से खेत छुड़वाने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे, इसलिए वो हर महीने किश्त के तौर पर एक रकम सरपंच को देता था। फिर अगले दिन, भैया कुछ पूछना था आपसे। हाँ भैया बताओ। मैं एक किसान हूँ, सोच रहा हूँ कि कल से मैं अपनी सब्जियाँ यहीं बेचने लगूँ खुद से। हाँ बढ़िया, पर इसके लिए तुम्हें सरपंच जी से पूछना पड़ेगा और उन्हें यहाँ का टैक्स भी देना पड़ेगा। टैक्स? पर वो किस लिए? अरे ये जो तुम पूरा चबूतरा देख रहे हो ना, जिस पर पक्षी सामान बेच रहे हैं, असल में ये सरपंच के खेत पर बना हुआ है और ये चबूतरा भी उसी ने बनवाया है। हमारी मजबूरी है, इसलिए हम सबको यहीं बैठना पड़ता है। रोज के 50 रुपए देने पड़ते हैं उस सरपंच को, और अगर ये पैसे नहीं दिए तो उसके गुंडे आकर मारपीट पर उतारू हो जाते हैं। अरे ये तो बड़ी नाइंसाफी है भैया। है तो सही, पर क्या कर सकते हैं, अब जो है मैंने तुम्हें बता दिया। कालू का वो मुरझाया हुआ चेहरा लेकर अपने घर चला आया। उसने टुनटुनी को सारी बात बता दी। टुनटुनी ने कुछ देर तक अपना दिमाग लगाया और फिर बोली, सुनो, मेरे पास एक तरीका है। अब क्या? बोलो तो। हमारे जंगल के सबसे नजदीक का जंगल है सुंदरवन। आप वहाँ जाकर भी तो अपनी सब्जियाँ बेच सकते हो। वहाँ ये सब चक्कर नहीं है। मेरी एक सहेली रहती है, उसका पति गोलगप्पे का ठेला लगाता है, उसे तो कोई टैक्स नहीं देना पड़ता। अच्छा, अगर ऐसा है तब तो ये सही रहेगा, लेकिन एक समस्या है। सुंदरवन तक जाने के लिए कोई सड़क नहीं है, तो मैं रोज वहाँ जाऊँगा कैसे? सड़क नहीं है पर
पर नदी तो है ना? देखो, जिस नदी के किनारे हमारे जंगल बसा है, सुंदरबन भी तो उसी नदी के दूसरे छोर पर बसा है। अब बस आपको एक नाव बनानी पड़ेगी वहाँ तक जाने के लिए। अगले ही दिन कालू ने जमा पूंजी से मोटी रकम खर्च कर कर एक बढ़िया नाव बनवा ली। अगले दिन से ही कालू अपनी नाव से सब्जियां लेकर सुंदरबन जाता और वहाँ सब्जियां बेचता। सुंदरबन के पक्षियों को भी उसकी सब्जियां पसंद आई, क्योंकि सीधे खेत से लाने की वजह से वो सब्जियां बहुत ताजी रहती थी। साथ ही कालू सब्जियों के दाम कम ही लेता था। तो इस तरह कालू टुनटुनी के दिन बदलने लगे। फिर कुछ दिनों के बाद कड़कनाथ सरपंच कालू के घर आया। सुना है आजकल बड़े नोट छाप रहा है। कहाँ सरपंच जी, बस 2 पैसे बच जाते हैं। मालिक, ये इस महीने की किस्त है। अब मैं चलता हूँ, मुझे थोड़ी जल्दी है। अरे रुक तो सही, कहाँ की जल्दी है? वैसे दिमाग तो खूब लगाया तूने, टैक्स नहीं दिया। चल कोई बात नहीं, पर अपना उधार तो चुका भाई, जो तेरे बाप ने मुझसे लिया था। अब चुका तो रहा हूँ सरपंच जी, हर महीने किस्त देकर जाता हूँ आपको।